आज के इस मंच पे पधारे हुए आप सबके चाहते और हमारे तेलंगाना के यंग इंथ्युजास्टिक लीडर सीएम रेवंत रेड्डी जी श्री के सी वेणुगोपाल जी और अभी आपके सामने बात किए दीपा मुंशी जी डेप्टी सीएम विक्रम भट्टी जी सारे मिनिस्टर्स जो मंच पर बैठे हैं और जो भी हमारी पार्टी के लिए प्रमुख नेता है एजेंट्स जो पूरे राज्य में से यहां स्टेडियम में आए हैं और दूसरे हमारे जो यूथ कांग्रेस है महिला कांग्रेस है सेवा दल है किसान सेल है एस सी सेल है लेबर सेल है ऐसे सारे सेल कांग्रेस के ये हमारे नेता लोग आए हैं और ये बहुत बड़ा मुद्दा है दो महीने में हम इलेक्शन को जाने वाले हैं और दो महीने के बाद को भेज चुके तो अपने साथ कदम पे कदम मिला के आपको तो चलना है और हमारे खास करके जो बूथ एजेंट्स है उनका काम है बहुत ही बढ़िया काम होना चाहिए अगर बूथ लेवल एजेंट्स ठीक नहीं होंगे तो हमारा काम बहुत अधूरा रहेगा ब्लॉक लेवल बूथ लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के सभी नेता मिलकर पार्टी के लिए सभी काम करेंगे ऐसा मैं आशा करता हूं और सबसे पहले मैं आप धन्यवाद दूंगा कि आप सबके सामूहिक प्रयास से कांग्रेस की सरकार रेवंत रेड्डी के नेतृत्व में आया और वो अच्छी सरकार आज बना है और जो वायदे आपने छह किए के गारंटी अब वो छह में से अब आप ऑलरेडी दो गारंटी इंप्लीमेंट किए दो गारंटी इंप्लीमेंट हुए या नहीं तो दो गारंटी तो आप तो शुरू किए हैं और दो तो गारंटी जल्दी ही वो करने वाले हैं आज कहेंगे या तो कल कहेंगे मुझे मालूम नहीं लेकिन वो तो दो गारंटी भी करेंगे और दो तो गारंटी एक दो महीने तीन महीने छोड़ के वो फिर करेंगे यानी जो वायदे आपको किए थे वो पूरे वायदे हम निभाएंगे और आपको सुख और समृद्धि के साथ करेंगे वो दिन चले गए जो दिन लोग वायदा करते थे लेकिन निभाते नहीं थे बोलते थे काम नहीं करते थे हर आदमी इतना झूठ बोलता था कि जो चीज करना चाहिए था वो नहीं करते थे तो ऐसे नेता तो बहुत है हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर खुद ही बहुत से वायदे की अब आजकल पेपर में की ग्यारंटी जी को उसके लिखते हैं आप लोग देखेगा नई भी नहीं हर पेपर में पे मोदी की गारंटी क्या है जी मोदी की गारंटी उन्होंने कहा था दो करोड़ नौकरियां दूंगा ये गारंटी थी उसकी दिया उसने मोदी की गारंटी थी काला धन ला के पंद्रह पंद्रह लाख देंगे दिया मोदी ने और आप रोज पेपर में देखो तो हर पेपर पे फ्रंट पेज पे मोदी की गारंटी अरे बाप पहले की गारंटी नहीं दिए लोगों को अब कौन सी गारंटी देने वाले हैं मैं पूछता हूं मेरे को परसों मिले थे सुभाष चंद्र बोस के जयंती के दिन मैं उस दिन पूछना बोला था फिर अच्छा नहीं था क्योंकि वो सुभाष चंद्र बोस की जयंती थी इसीलिए मैं वो बात ज्यादा नहीं किया मैं पूछना चाहता था, था उनको क्या आपने जितने भी पहले गारंटी दिए थे उसमें कितने निभाए हैं ये पूछने वाला था लेकिन अब तो जयती समय रहने की वजह से मैं जो आने वाले सेशन में सारी चीजें जरूर पूछूंगा जो जो उन्होंने वायदा किया था क्यों नहीं किया अब सिर्फ लोगों को भगवान की फोटो बताने से पेट नहीं भरता मेहनत करना था मेहनत करने के लिए काम होना पड़ता है काम होना या तो एम्प्लॉयमेंट होना तो एम्प्लॉयमेंट भी नहीं और इन्फ्लेशन तो इतना बढ़ रहा महंगाई दिन पे दिन महंगाई बढ़ रही और मोदी जी बड़े खुश हैं वो सब छोड़ देते हैं चलो भाई सबको बोलते हैं कि भगवान की इच्छा कल के दिन अगर लोग तो भूखे मर गए किसान बन गया तो भगवान की इच्छा ही बोली थी क्योंकि उनको आदत है कब संकट आता है तो उस वक्त कुछ ना कुछ बहाना करते हैं कभी पाकिस्तान का नाम लेते हैं कभी चाइना का नाम लेते हैं कभी भगवान का नाम लेते हैं यही काम करते हुए आए हैं और मेरा एक आपसे विनंती है ऐसे उनके जाल में मत फंसो अगर फंसेंगे देश में डेमोक्रेसी बर्बाद हो जाएगी देश का संविधान चले जाए इसलिए आपको होशियार रहना चाहिए दूसरी चीज जो हमारे यंग लड़के हैं युवा हैं वो चाहे जनरल हो ओबीसी हो एस सी यस के हो कोई भी हो हर एक को काम होना चाहिए काम के लिए पेड़ भरने के लिए काम तो करना होगा तो इसीलिए राहुल जी के नेतृत्व में चौदह जनवरी से मणिपुर से शुरू हुई भारत जोड़ो न्याय यात्रा महंगाई बेरोजगारी जनता के पैसों की लूट जैसे मुद्दों के साथ लेकर उन्होंने सारे देश में भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं उसके लिए हम सभी को साथ देना चाहिए हम उनके साथ जुड़े हैं मैं खुद तो तो दो तीन जगह जाके आया हूं अब ऐसा ही हमारे जो वेणुगोपाल है उन्होंने भी उसमें साथ जुड़े हुए हैं राहुल गांधी गार भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर मणिपूर नदलपी दिग्विजय का कोसा भारत देश में मन जगह धरा तकनी साजिक न्याय అందరూ బాగుండాలని రాహుల్ గాంధీ గారు పాలచోడు న్యాయాన్ని చేస్తున్నారు దాంట్లో నేను కేశవేంద్రు వారు కూడా పాల్గొన్నాం ఈ మధ్యకారంలో భాయో ఏ జో రాహుల్ గాంధీజీకి మెహన పూరే దేశ మహిళ గరిబోకే एससी एसटी के लिए कमजोर लोगों के लिए किसानों के लिए इसीलिए वो हिम्मत से आगे बढ़ रहे राहुल गांधी गैर्य शाह चारा कष्ट देश युवक महिम रसम दलित आदिवासों अंदर कोसम राहुल गांधी गार धैर्य साहस तो विश्व मिलाते देखो तेलंगाना में हमें जीत आप सबकी मेहनत से मिली यह बताती है और राहुल जी की मेहनत भी यह बताती है एक उर्दू में शायर है मैं कहूंगा हजार वर्ष गिरे लाख वो रहेंगे जो खिलने वाले हैं मैं अंदर राहुल गांधी क्षेत्रों के राष्ट्र में कांग्रेस सरे, तेलंगाना तेलंगण कांग्रेस पार्टी मंच भविष्य मैं मना करेंगे। तो नतीजा सामने हैं विधानसभा चुनाव में कांग्रेस अकेली लड़ी एक सीट पर सीपीआर बाकी सीट पर कांग्रेस और आपके मेहनत के, के वजह से आप और यहां के बैठे हुए लीडर्स एक होकर काम करने के वजह से ये नतीजा आज निकला है वही नतीजा आपको पार्लियामेंट में लाना है మీరందరి కష్టంతో సాహసంతో ధైర్యంతో మీరు ఈ వేదికల నాయకులందరూ కూడా సమిష్టిగా పనిచేసినందుకే శాసనసభ ఎన్నికల్లో గెలిచారు అదేవిధంగా పార్లమెంట్ ఎన్నికల్లో కూడా మీరు వేదికల కూడా కష్టపడి పనిచేయాలని చెప్పి మీ అందరికీ విజ్ఞప్తి చేస్తున్నాను తెలంగాణ అమారీ సర్కార్ కాంకా देश में एक मॉडल रहा है कोई भी ये कहे कि भाई ये काम जो तो हमारे रेड्डी साहब ने जो कांग्रेस के तरफ से किया और कांग्रेस ने यहां जो मॉडल बनाया वो मॉडल हम इंप्लीमेंट करेंगे ऐसा सारे देश के लोग बोलना चाहिए इकड़ा प्रभुत्व तो भारत देश को तक लंगा कांग्रेस रेवंत रेडी प्रभु अद्भुत का पचे देश मत को चर्चे और मोदी जी अमित शाह जहां सरकार कमजोर होती है उसको और दबाने की कोशिश करते हैं परसों उन्होंने एक नेता को बुलाया था महाराष्ट्र के नेता को मैं नाम नहीं बोलना चाहता हूं लेकिन मैं उनके जो नेता लोग बुला के उनको पूछे क्या पूछे महाराष्ट्र में आप कितने एमएलए को वोट सकते हैं और कितने एमएलए को निकालकर कांग्रेस में ला सकते हैं ये क्वेश्चन किसी एक सामान्य व्यक्ति ने नहीं पूछा ये तो दिल्ली के बड़े नेता पूछे हैं इसका मतलब यही है कि तोड़ो जहां कहीं भी यूनिटी है जहां कहीं भी एमएलए है उनको तोड़ने का काम करते हैं लेकिन तेलंगाना में वो काम अब नहीं हुआ પીજે હોગા હોગા એ જલનાના આજ કરતે લગનાના રાહુલ કાંતે કા લગનાના સોનિયા કાંતે કા લગનાના અને રવત કુટી અને سارے અમારા મિતા જો બેઠે હે ઉનકા જલનાનો કિગોર નેરેન્દ્ર મોદી અમિત શાહ એકડા એ વાસ્તવિકો આના પ્રભુ કુ પદાયંગા ઉના પાર્ટી પલાવુના આ વિચ્છિન્ન જેસે પ્રયત્ન જેસતા રુ ఈ మధ్య వాళ్ళు మహారాష్ట్ర నుంచి ఒక నాయకుడిని మించి మీరు ఎంతమంది ఎమ్మెల్యే స్థిర ఎట్లా ఆ పార్టీని విడగొట్టని చెప్పి అని ఎవరూ పోలేదు ఈరోజు తెలంగాణలో కాంగ్రెస్ పార్టీ బలపా రేవంత్ రెడ్డి నాయకత్వంలో కాంగ్రెస్ పార్టీ నాయకులందరూ కూడా ఐకమత్యంగా ముందు टैक्स का सीबीआई का डर बता बताकर एमएलए को एमपीज को डरा रहे हैं और जो आगे इलेक्शन के लिए तैयारी कर रहे हैं जो ठहरने वाले हैं उनके ऊपर भी अभी से ही थी अभी से इनकम टैक्स वो लोग हैं। तो रहे हैं तो इसीलिए होशियार रहना मैं रेवंत राी जी बोलता हूं जरा देख के हशियार हो ये बड़े खतरनाक लोग हैं इसीलिए जब ये खतरनाक लोग हैं इनको उसी तरीके से लड़ना जो वो लड़ रहे हैं उनसे ज्यादा ताकत मोदी अमित शाह ईडी इनकम टैक्स सीबीआई उपयोगी एमएलए बेदरी बेदरी เรวंत चौटाला కూడా ముందస్తంగా చెప్పురా వీరు కూడా జాగృత ఉండండి నరేంద్ర మోది ఎలక్షన్ రామురాం మీకు अकेले ఉన్నేగో రేవంతనేటి అవုံకే కాంగ్రెస్ నేతలు ముఖే ఈ సభి ఉషార్ رہనా చాయి నరేంద్ర మోది అభిషేక్ రేవంతనేటి అంతర్ములో तुम्हारी ताकत बढ़ती है तब तक वो तुमको कमजोर करने के लिए खेल खेलते हैं लेकिन तेलंगाना के लोग डरने वाले नहीं है तेलंगाना के लोग हमेशा डरते रहे आज जो इंडिपेंडेंट तेलंगाना हुआ ये सोनिया गांधी जी के आशीर्वाद से हुआ ये सोनी का सोनिया गांधी के नेतृत्व में हुआ हम सबको याद रखना चाहिए अगर कोई गैर समझता है गद्दारी करता है तो वो ठीक नहीं है एक आदमी ने तो गद्दारी किया लेकिन अब पछता रहा होगा कई लोग कोई बोलते हैं सोया है कोई बोलते हैं उठा है कोई बोलते हैं बात कर रहा है बोलते मुझे मालूम नहीं लेकिन జరుత బిజేపీ ప్రయత్నం చేస్తుంది తెలంగాణలో భయపడే వాళ్ళు ఎవరు లేరు తెలంగాణలో సోనియా గాంధీ తెలంగాణలో ఎవరు బీజేపీకి నరేంద్ర మోదీకి అమిత్ షాకి భయపడరు కాంగ్రెస్ పార్టీని మోసం చేసిన వాళ్ళు समाज में बड़ा क्षमित करूं और बता देते केसीआर सरकार जब थी वो सेंटर पर हमला नहीं करते थे वो ज्यादा से ज्यादा जो करते थे वो कांग्रेस पार्टी पे करते थे अब जब हमारी सरकार तो बीजेपी प्यार और बीआरएस दोनों की गाड़ियां खा के दोनों के मार खा के हम दोनों को हरा के आ गए हैं इससे ही अंदाजा लगता है कांग्रेस की ताकत क्या है केसीआर也不 पूरा तेलंगाना बीजेपी प्रभुत्व में दाढ़ी छेके वाला अगर कांग्रेस पार्टी ने पदे पदे दाढ़ी छेके ये लोग तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी ने बीजेपी टीआरएस प्रभुत्व वाली पार्टी ने रणनीति तेलंगाना तो तो को कांग्रेस पार्टी इतना पदक हो तो आलोचित करने फिर क्या चेस्टा हम लोगों को हम दिन नीचे काम करना है विलेज लेवल पे काम करना है जब विलेज लेवल पे हम काम करेंगे तभी हम यशस्वी हासिल करेंगे तभी हम सक्सेस पाएंगे नहीं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा दिनम रात्रिंद क्षेत्र स्थाई ग्राम स्थाई पाजे भू स्थाई पे अमस्थाई पनचे मन विजय साधि मैं मन जब पंडित जवाहरलाल नेहरू जी उन्नीस सौ बावन में इलेक्शन में थोड़े सी के हार ऐसी ही वर्कर्स मीटिंग में उन्होंने कहा क्या कहा चुनाव में हम वहां सफल रहे जहां हमने जनता के बीच काम किया फिर एक बार पढ़ता हूं चुनाव में हम वहां सफल रहे जहां हमने जनता के बीच काम किया लेकिन वहां फेल रहे जहां हमने केवल पब्लिक मीटिंग्स లాల్ నెహ్రూ గారు ఒకసారి కొన్ని ఎన్నికల్లో కొన్ని సీట్లు ఓడిపోయినప్పుడు స్పష్టంగా చెప్పింది ఎక్కడైతే ప్రజల మధ్య ఉండి పని చేసినవో అక్కడ గెలిచినవో ఎక్కడైతే కేవలం పబ్లిక్ మీటింగ్స్ పెట్టినవో అక్కడ ఓడిపోయిన చెప్పి నేరుగా చెప్పిన విషయం గుర్తు చేస్తున్నాను అగర్ హమ్ జనతాకే గుల్ గుల్మిలే ఉకే బీచ్ కాంకరే तो हम उसका भरोसा जीत लेने की आशा नहीं कर सकते निरंतर प्रदेश प्रजलो परिचय बुद्धि वारी विश्वासों खेल है जब भी मैं मन चाहता इसीलिए मैं बोल रहा हूं जो बूथ लेवल के लोग हैं जे विलेज लेवल के लोग हैं पंचायत तो के कार्यकर्ता है और कहा स्टेट लेवल के नेता है सभी को मैं यह बोल रहा हूं तुम्हारी पूरी शक्ति अब पार्लियामेंट इलेक्शन में लगा एक तो आपने जीता यू हैव वन दैटल बट यू हैव विन दर्ड इन 2024 थाउजंड ट्वेंटी फोर पार्लमेंट इलेक्शन बूथ स्थाई ग्राम स्थाई ग्राम पंचायती स्थाई राष्ट्र स्थाई नायक की नज्ञप्ति

ठीक है मजबूत करने के लिए तो हमने संविधान लिखा है मजबूत करने के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने डेमोक्रेसी की नींव डाली है लेकिन आप क्या कर रहे हैं अरे पार्लियामेंट में हमको बोलने भी नहीं देते जो अपोजिशन के लोग हैं जो कोई मुद्दा उठाते हैं गरीबों की मुद्दा उठाते हैं युवाओं की मुद्दा उठाते हैं जो अन्याय अत्याचार हो रहे उसका मुद्दा उठाते हैं तो उस एमपी लोगों को बाहर डालते हैं एक सौ हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स को उन्होंने सस्पेंड करके हाउस के बाहर डाला ये है मोदी की डेमोक्रेसी नरेंद्र मोदी जो ने पर అని అంటాడు కానీ ప్రజాస్వామ్యాన్ని జవహర్ జవహర్లాల్ నెహ్రూ గారి టైంలో భారతదేశంలో ప్రజాస్వామ్యం బలంగా నిలబడింది రాజ్యాంగం రచించబడింది కానీ మోదీ గారి టైంలో పార్లమెంట్ లో ఎంపీలు ఏ ఇష్యూకి చేద్దామన్నా పార్లమెంట్ నుంచి సస్పెండ్ చేస్తున్నాడు మొన్నటి మొన్న పార్లమెంట్ సెషన్లో నూట నలభై ఆరు ఎంపీలని నరేంద్ర మోదీ పార్లమెంట్ सस्पेंड किया इस दस साल में मोदी ने डेमोक्रेसी को खत्म किया डेमोक्रेसी के तहत जो जो इंडिपेंडेंट एटोनोमस बॉडी बने थे उसको भी खत्म किया और यहां तक कि मैं समझता हूं लोकतंत्र को खत्म करने के लिए उसने सारे अनेक योजनाएं रची हैं तो उस मकसद को उस, उसके मकसद को आपको फेल कराना है और लोगों को बताना है कि हम संविधान बचाएंगे नेहरू जी के लोकतंत्र तो को बचाएंगे अंबेडकर के संविधान को तो बचाएंगे यह तुम्हारी आवाज होना चाहिए नरेंद्र मोदी और कदेश सुना बार को तो प्रजास्वाम्य సర్వనాశం చేసే ప్రయత్నం చేశారు అనేక స్వతంత్ర సంస్థలను నాశనం చేశారు మరి మరి అందరూ కూడా నేరు గారి కళను అంబేద్కర్ గారి కళలు ప్రజాస్వామ్యాన్ని రాజ్యాంగాన్ని కాపాడటానికి మోదీ గారి కుట్రలు పిలిపించాలి ఎక్స్పోజర్ అని చెప్పి మీ అందరికీ కూడా చేస్తున్నారు పండిత్ జవహర్లాల్ నెహ్రూజీకి జమాన वो बहुत बड़े स्टेट्समैन थे दूरदर्शी थे ये इनके जैसा नहीं है जाके समंदर में डुबकी मारना उठना डुबकी मारना उठना ये नहीं करते थे जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू इस देश में पड़े पड़े बड़े बड़े कारखाने बनाए बड़े बड़े डैम बनाए इलेक्ट्रिसिटी लाए सब चीज उन्होंने की జవహర్లాల్ నెహ్రూ గారు ఒక గొప్ప స్టేట్స్మెన్ ఒక గొప్ప విష్ణుని భారతదేశానికి ఎన్నో పరిశ్రమలు స్థాపించేశారు ఎన్నో ట్యాబ్లు కట్టించారు వారు వేరే వేరన్నారు ఈ పరిశ్రమలు ఈ ట్యాబ్లే భారతదేశానికి ఆధునిక దేవాలయాలు చెప్పి ने विश्व ने और उन्होंने आगे कहा आजादी के बाद हमने जो तीर्थ ती यात्रा शुरू की थी आजादी के बाद हमने जो तीर्थ यात्रा शुरू की थी उसका मकसद था कि स्वतंत्र भारत में जो बच्चा पैदा हो वो हमेशा स्वतंत्र रहे और अपना सिर ऊंचा रखकर प्रगति और समृद्धि की दिशा में बनने का पूरा काम करे ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी नाइनटीन फिफ्टी एट में बोले हमारी तीर्थ यात्रा क्या है या आगे के बच्चों को मार्गदर्शन करना और भारत को उसका आजादी सुरक्षित रखना ये हमारी तीर्थ यात्रा है